नमस्कार। आइए आज बात करते हैं जिनके घुटनों में, अपने नी के अंदर जिनकी कट कट के आवाज़ आती है, उसके लिए बहुत अच्छी एक्सरसाइज मैं बताऊंगा। उसको आप प्रतिदिन करें। 5 बार राइट से करेंगे, 5 बार लेफ्ट से करेंगे। आपको बहुत जल्दी जो कट कट की आवाज़ है वो बंद हो जाएगी और घुटने ठीक हो जाएंगे। तो आइए शुरू करते हैं। राइट हैंड को ऐसे नीचे डालेंगे, पैर के नीचे, और लेफ्ट हैंड से ऐसे दबाएंगे और 10 गिनेंगे। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। फिर वापस ढीला छोड़ दें। फिर दोबारा 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। फिर वापस 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। इसी प्रकार से लेफ्ट पैर से ऐसे अंदर से हाथ डालेंगे और ऐसे दबाएंगे। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। फिर ढीला छोड़ दें। फिर दोबारा 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। फिर ढीला छोड़ें। फिर दोबारा 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। इस प्रकार से 5 बार राइट से करेंगे, 5 बार लेफ्ट से करेंगे। कुछ दिन लगातार करें। आपकी जो घुटनों की आवाज़ है, नी की जो आवाज़ है, टक कट कट के जो आवाज़ है वो बंद हो जाएगी। आप इसको लगातार अभ्यास कीजिए कुछ दिन। आपको बहुत अच्छा आराम मिलेगा और घुटनों की जो कट कट की आवाज़ है वो बंद हो जाएगी। इसी प्रकार से आप मेरी वीडियो को देखने के लिए मेरे चैनल पर जाएं और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।